लगातार खांसी, सांस फूलना या फेफड़ों में इन्फेक्शन की शिकायत है? इलाज के बावजूद आराम नहीं मिल रहा? समस्या का सही कारण जानने के लिए जरूरी है ब्रोंकोस्कोपी। डॉक्टर आकाशदीप धनबाद के जाने माने प्लूमोनोलॉजिस्ट जो ब्रोंकोस्कोपी जांच में विशेषज्ञता रखते हैं। यह एक आधुनिक तकनीक है जिससे फेफड़ों की गहराई से जांच की जाती है। संक्रमण, ब्लॉकेज या टीबी जैसी बीमारियां सही से पकड़ी जाती है। इलाज बिल्कुल टारगेटेड और प्रभावशाली होता है। ब्रोंकोस्कोपी एक सेफ और मिनिमली इन्वेसिव प्रक्रिया है जो मरीजों को सटीक निदान और जल्दी राहत देती है। अगर आपको है पुरानी खांसी, सांस लेने में दिक्कत या छाती में बार-बार इन्फेक्शन, तो देर ना करें। अपॉइंटमेंट के लिए कॉल करें 0732081303। डॉक्टर आकाशदीप, फेफड़ों और सांस की बीमारियों के भरोसेमंद विशेषज्ञ।